हजारों साल पहले एक जंगल में एक हाथी रहता था। उसकी पूंछ बहुत लंबी, झब्बेदार और सुंदर थी। और वो शांत स्वभाव से चल रहा था। तभी एक लोमड़ी अपनी झोपड़ी के सामने अपने बच्चों का देखभाल कर रही थी। तभी वो हाथी वहां आया और जोर से उसकी झोपड़ी की तरफ अपनी पूंछ को लहराया। झोपड़ी तो टूट गई और हाथी ने कहा, अब तक तो तुम मेरे पूंछ को सिर्फ सुंदर और झब्बेदार समझते थे, लेकिन वो शक्तिशाली भी निकली। और तभी लोमड़ी ने कहा, जब तक मैं उस घमंडी हाथी को सबक नहीं सिखाती, तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगी। ऐसा गुस्से से वो लोमड़ी वापस चली गई। एक दिन वो लोमड़ी नदी के सामने बैठकर मछलियां खा रही थी। तभी वो हाथी वहां आया और उसने बोला, अरे ये मछलियां तो बहुत स्वादिष्ट लग रही हैं। और तब लोमड़ी ने कहा, अगर तुम्हें मछलियां खाने हैं तो क्यों ना तुम अपनी पूंछ नदी में डालो। हाथी ने बोला, इससे मेरा क्या फायदा होगा। और तब लोमड़ी ने कहा, अरे जब तुम अपनी पूंछ नदी में डालोगे तो मछलियां तुम्हारे पूंछ के बालों में उलझ जाएंगी। और तब हाथी ने बोला, हाँ मैं जरूर डालूंगा, और तब मैं बाहर मेरी पूंछ को लाकर मछलियां खाऊंगा। और तभी वो हाथी लोमड़ी के बातों में आ जाता है, क्योंकि लोमड़ी तो झूठ बोल रहा था। और तभी हाथी कुछ देर तक उसकी पूंछ नदी में डालता है और वहां थोड़ी देर रहता है। तभी मछलियां हाथी की पूंछ को चारा समझकर खाने लगी और हाथी दर्द सहता रहा। दर्द में हाथी ने लोमड़ी को बोला, अरे मुझे तो दर्द हो रहा है। फिर लोमड़ी ने बोला, अरे जब मछलियां तुम्हारे पूंछ के बालों पर उलझेंगी तब थोड़ी सी तो दर्द होगी ही। चलो थोड़ा दर्द सह लो, मुझे पता है मछलियां तुम्हारी पूंछ पर जरूर उलझेंगी। और वहां अंदर पानी में हाथी दर्द सहता रहा। थोड़ी देर बाद हाथी बोला, अब बस। ऐसा कहकर हाथी अपनी पूंछ को पानी से बाहर निकाला। अरे ये क्या, उसकी पूंछ तो छोटी हो गई। और हाथी रोने लगा, ये तुमने मेरी पूंछ को क्या कर डाला। और लोमड़ी जोर से हंसी। अब तो ना मेरी झोपड़ी उतर गई घमंड, या अभी बाकी है। ऐसा कहकर लोमड़ी भाग गई और तब से हाथी शाकाहारी हो गया, क्योंकि मछली के चक्कर में ही उसका ये हाल हुआ। और दोस्तों, अगर आपको मेरी ये कहानी अच्छी लगी तो मुझे ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक करना, नए हो तो सब्सक्राइब करना और मेरी आने वाली नए वीडियोस को देखने के लिए बेल नोटिफिकेशन ऑन करना। और आपको बहुत ज़्यादा प्यार देकर मैं आपसे बाय बाय कहती हूँ। बाय।